अब शार्कों की बारी है खाने के लिए। ये देखें, स्टिल बैठे ट्रे में तीनों खाना खा रहे हैं। इधर कौवा पानी पी रहा है। और ये देखें जी, तीसरी शार्क भी आ चुकी है। खाना खा रही है। कौवा फिर आ गया अपनी हुक्मरानी करने के लिए। एरिया के ऊपर फिर बैठ गया है। ये देखिए, सामने बैठी हुई शार्कें। ये देखें, एंजॉय हो रहा है। एक खाना खा रहा है, एक पानी पी रहा है। मर्जी से